एक आदमी हमके दूदू को दिखाई देता। कंफ्यूज मत कर सन, कंफ्यूजन में और ज्यादा मारीला। 1 लाख भूता 1.25 लाख नाती, रावण के घर में दिया न बाती। अरे सनकी तो हम हई। मैं वो इंसान हूँ जो नमक हिंदुस्तान का खाता हूँ, लेकिन जीत पाकिस्तान की चाहता हूँ। तो सुन, मैं इस देश का हनुमान हूँ और ये देश मेरा राम है। सीना चीर के दिखा दूंगा, अंदर बैठा हिंदुस्तान है, बैठा हिंदुस्तान है।